Morning everybody. So yesterday we have discussed about the ray diagrams formed by the concave mirror. Today we will discuss about the ray diagram formed by the convex mirror as well as mirror formulas and numerical related to the mirror. See, can you? First of all, yesterday I have discussed कि if object is at infinity, the image will be formed at F. ठीक है ना? When image are formed by direct meeting of rays, it is called as a real image and real image is always inverted in nature. This image can be taken on the screen. ठीक है ना? Real image is formed by actual meeting of rays. It is always inverted and it can be taken on screen. ठीक है ना? But we have discussed in one case where image was not inverted. That was in the case of at infinity. When the object is at infinity, image will be formed at F. ठीक है ना? When it is formed at F, it is point size object and point can never be inverted. ठीक है ना? That's why in one case only real image is not inverted when it is point size object. ठीक है ना? Point size image we can say. But today we will discuss about the convex mirror. I told you this is your convex side. ठीक है ना? Now I'll make this convex mirror for you. This is your convex mirror. This is called as principal axis. ठीक है ना? As convex mirror is toward this side, so it's we can say center of curvature will be this side also. ठीक है ना? As well as its focus. ठीक है? Now बच्चे, we have two cases. ठीक है? In this ray diagram, first case for the convex mirror is object at infinity and second between infinity and pole. Okay? So I'm going to start the first case when object is at infinity. I'm making an object, but as object is at infinity, we cannot see the object. So I'm making direct rays from here. Okay, the parallel rays coming from the infinity. As I have told you, when the rays are coming parallel, they will pass from the focus. But as this mirror is diverging, I told you yesterday also, this mirror cannot catch rays. So it diverges the light back. ठीक है ना? It will divert the light back. Okay. Wherever the rays will meet after that, okay, when we produce the rays, they will meet at one point and that point will be called as the focus. पर जितने भी अपने rays ये हैं ये divergence तो बाद meet करते हैं नजर आती हैं उनकी बोल देने आसी focus, ठीक है ना? तो focus is that point on the principal axis where after reflection, ठीक है ना? The rays appear to meet. तो we can easily define the focus. Principal focus of a convex mirror is the point on the principal axis where after reflection the rays appear to meet. ठीक है ना? In this case rays appear to meet. I told you yesterday also कि whenever the image is actually formed, ठीक है, this is called as a real image. But here image is not actually formed. This image is called as a virtual image. ठीक है ना? It is also point size image, so we cannot say it is inverted or it is erect. Point size image can never be inverted or erect. ठीक है ना? So it's a point size object only. So we can say image is highly diminished. ठीक है ना? Image is virtual like formed on the other side of the mirror as well as image is highly diminished. बहुत ज़्यादा छोटी image है. ठीक है बच्चे? और second case क्या है? Between infinity and pole. Now बच्चे, again I'll make a principal axis. I'll make a convex mirror here. Okay? This is my center of pole, a focus. And center of curvature, this is the pole. Okay. Now, if object is lying here, यहाँ पे लाइक कर रहा है, लाइक बच्चे. It is your infinity, it is your pole. Anywhere between the infinity and the pole, हमें object को रखना है. ठीक है, सम object नो रखना है. ठीक है बच्चे. हम देखो. पहले रे जाएगी सीधा parallel. ठीक है. And क्या करना है बच्चे? Diverge करना है. It will diverge the light. ठीक है ना? Where it appear to be, this is called as your focus. Clear? Now we have to pass second ray from center of curvature. So I will pass second ray from the center of curvature. You can see I have made dotted lines here. ठीक है ना? मैं dotted lines बनाई हैं. क्यों बनाई हैं? वो तो rays pass नहीं कर रही हैं. They just appear to pass. Okay? But जितने भी rays मिल गए होते कि बनेगा अपना object, image, sorry. ठीक है? That is the image form by us. पर ये अपने को A B object है. तो A dash, B dash की बन रही है, अपने को image बन रही है, ठीक है ना? A जाएगी सीधा, वापस वो उठ जानी है, पर हम तुझे देख रहे हो कि image बनी है mirror के opposite side पे बनी है, that's why this image is called as virtual, ठीक है ना? But it is straight, इसलिए है ना बच्चों की कमांगे ना erect, this image is virtual and erect and diminished, दिख रहा है object पर डेट image छोटी है, तो we can say image is diminished, पर question can come in paper. कि विच मिरर इज ऑलवेज फॉर्मिंग
virtual, erect and diminished image. So we can say answer is your convex mirror. Convex mirror हमेशा virtual image बनाता है, erect image बनाता है, diminished ना छोटी बनाता है. तो बहुत छोटी बनाई सी, highly diminished. और एक ही बनाई अपने को diminished, ठीक है ना? तो अपने को छह केसेस concave mirror दे है, दो केसेस convex mirror दे है, ठीक है ना? In both the cases we can say concave mirror is forming, most of time it is forming the real and inverted image, ठीक है ना? But in one case only, when the object is between the infinite pole and the focus, ठीक है ना? It is forming the virtual image, ठीक है ना? But virtual and enlarged image, उत्थे virtual भी बनती है, but की बनती है enlarged बनती है. एथे वर्चुअल भी बनती है, diminished बनती है. So we can compare the two mirrors like this, ठीक है? That mirror is generally forming real and inverted image. This mirror is generally forming the virtual and erect image. If the virtual image is formed, image form will be enlarged. Virtual image formed is always diminished in nature. ठीक है ना? तो बच्चे पहला केस हो गया अपने को रे डायग्राम्स का. We have discussed the ray diagrams. ठीक है ना? Now बच्चे, I'm coming to second point, that is your mirror formula. हाँ जी बच्चे, but yesterday I have discussed something, but today I will discuss first mirror formula. What is mirror formula and how to describe it? ठीक है ना? 1 upon v + 1 upon u = 1 upon f. This is our mirror formula. I told you yesterday that this is a principal axis, this is our mirror, and this is a pole. This is your focus, center of curvature. ठीक है ना? Now बच्चे, I told you what is v and what is u. ठीक है ना? U is the object distance. Suppose I place the object beyond C. ठीक है ना? I place the object beyond C. तो this is my object distance from the pole. Always we have to measure all distances from the pole only. अपन सारे distances नू कितनों measure करना है? सिर्फ pole तो measure करना है. ठीक है ना बच्चे? हूँ अत्य आगे अपने को u. हूँ बच्चे v की है. हूँ देखो j अपने को इतने होंगे अपने को object. तकी होंगे? अरे सीधी जानी तो कितने पास कर दी फोकस हो एक सीधे जानी तो उसी वे नाल वापस चली जानी. ठीक है ना बेटा? तो इमेज कितने बन रही है अपनी बिटवीन द सी एंड एफ. तो आह डिस्टेंस इमेज द फ्रॉम द पोल की अपने को वी. डिस्टेंस बिटवीन द इमेज फ्रॉम द पोल इज कॉल्ड एज वी. व्हाट इज एफ? फोकल लेंथ की है बच्चे. बड़ा फोकल लेंथ इज डिस्टेंस बिटवीन द फोकस एंड द पोल. डिस्टेंस बिटवीन द फोकस एंड द पोल इज कॉल्ड एज योर फोकल लेंथ. ठीक है ना? अब फॉर्मूला याद रखना है बच्चे, 1 upon v + 1 upon u = 1 upon f. ठीक है ना? बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज की है अपनी साइन कन्वेंशन. ठीक है ना? साइन कन्वेंशन की है अपनी, हाउ टू टेक, ठीक है ना, कन्वेंशन फ्रॉम यू फॉर यू वी एंड फॉर एफ की में लैनी है. तो मैं कल भी समझाया सी बच्चे, आज दोबारा आप डिस्कस कर रहे हैं कि जदों भी अपने को प्रिंसिपल एक्सिस लैनी है सी, ठीक है ना, एनो सी रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के अकॉर्डिंग लेना है. ऊपर वाली चीजें की होंगी प्लस, नीचे वाली हाँ माइनस. दिस साइड इज योर प्लस एंड दिस साइड इज योर माइनस. ओके, इन रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम वी आर टेकिंग दिस ओनली, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव एंड नेगेटिव. हूँ देखो बच्चे की है, एंड मिरर है ना अपना पोल वाला लाइन में, असि मान के चलते हैं कि अपने को रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है. ठीक है ना? बहुत ध्यान रख देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट टू अंडरस्टैंड. एनू मान के चलो कि ये रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है. हूँ देखो बच्चे, मेरा कनकेव मिरर होएगा, एक मैं कन्वेक्स भी नाल ही बना लेनी हाँ, तो तुम समझा देने बिल्कुल आसानी हो जाए. ठीक है ना? आह अपने को सिस्टम है. हूँ देखो बच्चे, मेरा एफ इतने है, सी इधर. ठीक है ना बच्चे? दिख रहा सारे नू? आ कोऑर्डिनेट सिस्टम बन गया अपने को. पर पांच केसेस में भी ज्यादातर केसेस की होंगे अपने को, जब मैं इतने ऑब्जेक्ट रख दिया तो इमेज भी अपनी इतने ही बनती है. ठीक है ना? और एक केस की होंगे वर्चुअल में बनती है, पिछे बनती है. ठीक है ना? हम असि पहला सब तो देखते हैं कि यू की होगा. बड़ा यू हमेशा लेफ्ट से रखना है. मतलब कल भी क्या थी, लाइट ऑलवेज कम फ्रॉम द लेफ्ट साइड ओनली. तो यू इज ऑलवेज नेगेटिव अकॉर्डिंग टू दिस रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम. यू विल ऑलवेज बी नेगेटिव. हम सेकंड गल चलते हैं बच्चे, अपने एफ पे आनी है, फोकल लेंथ. ठीक है ना? बड़ा फोकल लेंथ इन दिस केस ऑफ कनकेव विल बी नेगेटिव बिकॉज ऑफ दिस कोऑर्डिनेट सिस्टम. फोकल लेंथ विल बी नेगेटिव. दिस इज फॉर कनकेव. ठीक है ना? एंड दिस इज फॉर कन्वेक्स. यू तो ऑलवेज नेगेटिव होएगा बच्चे. क्यों होएगा? बिकॉज ऑब्जेक्ट हमेशा अपने को इस साइड पे रहता है, लेफ्ट साइड पे रहता है. ठीक है ना? हम दूसरी गल की है बच्चे अपने को, यू इज ऑलवेज नेगेटिव बट फोकल लेंथ हियर विल बी, दिस इज योर एफ, दिस इज योर सी. बिकॉज इन दिस सिस्टम वी हैव टू कंसिडर दैट
हाँ बहुत जरूरी है पेंट करना, जो पेंट नहीं करेंगे आप मिरर नहीं बनेगा, ठीक है ना। इधर एफ पे इधर सी है, तो एफ की हो जाएगी अपनी सिस्टम के अकॉर्डिंगली पॉजिटिव। ओके बेटा बहुत ध्यान ना देखो बच्चे, अकॉर्डिंग दिस सिस्टम एफ विल बी पॉजिटिव, ठीक है ना। थोड़ा बहुत नेक्स्ट चलते हैं बेटा वी पे। हूँ देखो वी अपने को जे इमेज रियल एंड इनवर्टेड है तो इस साइड से बन रही है, जे वर्चुअल तो उस साइड से बन रही है, ठीक है ना। इफ इमेज इज रियल इनवर्टेड वी विल बी नेगेटिव फॉर रियल एंड इनवर्टेड इमेज, ठीक है ना। बट इफ इमेज इज पॉजिटिव, ठीक है ना, इमेज इज वर्चुअल रेक्ट इट विल बी पॉजिटिव। समझ लो बच्चे, जे इमेज रियल इन्वर्टेड है तो दैट विल बी ऑन दिस साइड ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम, सो इट विल बी नेगेटिव। बट इफ इमेज इज वर्चुअल दैट विल बी ऑन दैट साइड, ताकि बन जाएगी अपने को वो पॉजिटिव, ठीक है। तो वी विल बी नेगेटिव फॉर रियल इन्वर्टेड, वी विल बी पॉजिटिव फॉर वर्चुअल एंड इरेक्ट। बट हम अपने को दो चीजें हो रही इस देखो, इस की है जी वी है हमेशा ही पॉजिटिव रहती है। क्यों रहती है? बिकॉज इन दिस केस इमेज इज ऑलवेज इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज वर्चुअल, और मिरर दे अपोजिट साइड पे बनेगी, ठीक है ना। सॉरी बच्चे वी आर डिस्कस रॉन्ग, असल कन्वेक्स बनाना है तेरी पॉइंटिंग असि इस साइड पे करनी है, क्योंकि कन्वेक्स सरफेस बनाना है असि, वो भी करके एक बन गया सी ना। हुन देखो बच्चे जे आप कन्वेक्स बनाते हैं तो की होएगा अपने को, ऑलवेज इमेज इस साइड पे बननी है, तो अकॉर्डिंग टू रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम आर वी विल ऑलवेज बी पॉजिटिव, वी हमेशा पॉजिटिव रहेगा। हुन आंदी है एच ते एच डैश दी गल, ए एच ते एच डैश की है, एच इज द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, एच इज द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट। हम ऑब्जेक्ट की हाइट की है, अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेट सिस्टम हाइट की होगी हमेशा पॉजिटिव, तो हाइट विल ऑलवेज बी पॉजिटिव इन दिस केस ऑल्सो एंड इन दिस केस ऑल्सो, दोनों की रहेगी हाइट अपनी पॉजिटिव रहेगी, ठीक है ना। हूँ आंदा बच्चे अपने को नेक्स्ट केस एच डैश का, हूँ एच डैश की होगा जे अपनी इमेज इनवर्टेड है तो नीचे है, अकॉर्डिंग रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम एच विल बी नेगेटिव इन केस ऑफ रियल एंड इन्वर्टेड इमेज, एंड एच डैश विल बी पॉजिटिव इन केस ऑफ द वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज, ठीक है ना। बट इन दिस केस इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज इरेक्ट, व्हाट विल हैपन, एच डैश विल ऑलवेज बी पॉजिटिव, ठीक है ना। बट बहुत ध्यान ना समझना अपना आज का कंसेप्ट, बहुत जरूरी कंसेप्ट है। टू सॉल्व न्यूमेरिकल्स वी हैव टू डू व्हाट, असली कन्वेंशन समझनी है, कन्वेंशन किवें समझनी है, अकॉर्डिंग टू रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है ना। हूँ आप इतने लैके चलना है जिथे मिरर है उत्थे एक लाइन खिंच लें, आप कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लें, अकॉर्डिंग आप करेंगे यू की है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वी की है अपने को इमेज डिस्टेंस, एफ की है फोकल लेंथ, एच की है ऑब्जेक्ट हाइट, एच डैश की है इमेज हाइट, एंड यू नेगेटिव क्यों लिया, इट इज ऑलवेज टूवर्ड द लेफ्ट साइड, तो क्यों कहेंगे रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम इट इज ऑलवेज नेगेटिव, ठीक है ना। एफ की होगी ऑलवेज नेगेटिव, बिकॉज जलो ही अपने को कनकेव मिरर बनाना है उसका स्फीयर हमेशा लेफ्ट साइड तो रहना, था की होएगा अपने को वी विल ऑलवेज, सॉरी दैट एफ विल ऑलवेज बी नेगेटिव। हुन वी की है जे रियल इन्वर्टेड थे इस साइड बनेगी, दैट विल बी नेगेटिव, जे वर्चुअल एक्टर था की बनेगी इस साइड पे बनेगी, तो की बनेगा अपने को पॉजिटिव। तो एच की है ऑब्जेक्ट में सीधा रखना है, की होगा एच विल ऑलवेज बी पॉजिटिव, और एच डैश की रहेगी पॉजिटिव रहेगी अगर इमेज वर्चुअल रेक्ट है, और नेगेटिव रहेगी अपने को इमेज की है रियल एंड इनवर्टेड, ठीक है ना। आह आप देख पा रहे हैं सेम केस करना है सी, जेडे बच्चे बच्चे रे डायग्राम्स प्रॉपर कर लेंगे तो साइन कन्वेंशन करेंगे, ओनली देन यू कैन सॉल्व न्यूमेरिकल्स। अपना जो कल का पार्ट है न्यूमेरिकल्स है, ठीक है, सिर्फ आप न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे विद द फॉर्मूला वन अपॉन वी प्लस वन अपॉन यू इज इक्वल टू वन अपॉन एफ, एंड दिस फॉर्मूला इज कॉल्ड एज मिरर फॉर्मूला। थैंक यू एवरीबॉडी।